है सर। अच्छा, क्या हुआ था सुबह? सर सुबह 8 बजे कुत्ता मोर के पीछे भाग रहा था यहाँ से। पहले तो यहाँ से बचा, फिर वो वहाँ उसके पीछे लग गया, भाग के गया, हम उठा के लेके आए। फिर हमने इनके पास फ़ोन किया, ये एम्बुलेंस आई है, इन्होंने नंबर दिया एनजीओ वाला का, वो बोले डीसी से परमिशन लेनी पड़ेगी। अभी तक तो कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, ये बोल रहे हैं इधर ही छोड़ के जाना है, तो इधर कैसे इसकी कार्रवाई होगी सर? तो अब मोर को कहाँ रखा हुआ है? ये अंदर रखा हुआ है सर। अच्छा, तो घायल है वो? हाँ बिल्कुल पूरा घायल है, आप देख सकते हो। क्या नाम है आपका? मैं राजू डोहर कैथल से। और हमें थोड़ी देर पहले एक सूचना मिली थी कि पुराना हॉस्पिटल कैथल के पास ही एक मोर को कुत्ते नोच रहे थे। और जब तक हम यहाँ आए, जब तक कुछ साथी हमारे यहाँ पहले खड़े थे जिन्होंने कुत्तों से उस मोर को छुटाया और उनको एक कमरे में अब रखे गए मोर को, और काफ़ी घायल है। उसका ट्रीटमेंट के लिए टिक्के दवाई का प्रबंध भी किया गया, अभी लेके आने लग रहे हैं। और इसकी सूचना हमने फोर्ट गार्ड को वाले को दे दी थी और उन्होंने कहा कि हम आधे घंटे तक यहाँ पर पहुँच लेंगे। अभी उनसे बात हुई, आधे घंटे तक वो आने के बाद, जब तक वो नहीं आते जब तक इसका ट्रीटमेंट, और हम यहाँ पर खड़े हैं। आने के बाद जैसे आगे कार्रवाई होगी तो ये मोर को वहाँ पर पहुँचा दिया जाएगा। ये हमारी राष्ट्रीय पक्षी है मोर, और राष्ट्रीय पक्षी मोर के साथ साथ राष्ट्र की कोई भी संपत्ति है उसका हमारा सबका हक है कि उसकी संपत्ति को अच्छी तरह से देखभाल करना, चाहे वो राष्ट्रीय पक्षी हो, चाहे वो गाय माता हो, चाहे ऐसे कोई भी ऐसा मामला हो, तो इसके लिए सभी समाज सेवियों को आगे आना चाहिए। मेरा नाम जी तरसेम वीएलडी है और पशुपालन एवं डेयरी विभाग है, तो यही मेरी जीवीएच कैथल है, यहाँ पोस्टिंग है जी। तो ये क्या इलाज किया गया अभी इसको? इसको जो भी अपना फर्स्ट एड था जी वो हमने दे दिया, जो भी पेन किलर और रक्षा रैब ये टिक्के हमने लगा दिए जी। तो ये है कि इसको टाइम तो लगेगा इस घाव को भरने में भी। तो इसके देखभाल के लिए आप किसी को सूचित किया है? इसकी देखभाल के लिए तो देखो जितना अपना ट्रीटमेंट का काम था पशुपालन विभाग का वो तो हमने पॉसिबिलिटी से तो कर दिया जी। उसके तदुपरांत अब ये वन विभाग है जो इसकी मतलब कि वो राष्ट्रीय पक्षी है, तो जो भी इनकी देख रेख है वो कार्यभार तो उन्हीं का ही। अब पता लगा वो आ रहे हैं मतलब पशुपालन विभाग की तरफ से? सर इस संबंध में तो मैं बता नहीं सकता।